अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त खड़ा हूँ आफरीदी कैटल फार्म में। मैं आप लोगों इनके अभी तक सारे जानवर नहीं आए हैं, लेकिन जो आए हैं उनकी वीडियोस दिखाता हूँ और प्लीज़ दुआ में याद रखिएगा। हिमाद। और हाँ, आज इंशाल्लाह मगरिब के बाद इनके फार्म की ओपनिंग हो जाएगी, जो कि अभी बंद है। माशाल्लाह। ये शायद हैरीफोर्ड है ब्रीड, बहुत अच्छा बछड़ा है। देख कैसे रहा है। ये एंगस है। हेलो। हाँ ये बछड़ी चेक करें। माशाल्लाह। माशाल्लाह। इसको देखें, इसकी लेंथ देखें। माशाल्लाह। देसी बछड़े देखें, अब बहुत अच्छे बछड़े माशाल्लाह। झालर देखें इसे। माशाल्लाह। नुकरा है। माशाल्लाह। बछड़ियाँ देखें। बछड़ियाँ देखें। माशाल्लाह। कलर देखें इसका। ये देखें। माशाल्लाह। ये दोनों ट्विंस हैं और दोनों सेम है। माशाल्लाह। ओके।